behavior on workplace. So for such things, our institute organized such nice event for our students to guide and motivate them. Our institute organized many technical events consistently for our students to gain knowledge in various aspects of life for personal and technical growth in career too. Today, training and placement cell of our institutes is organized this webinar to boost confidence of our students and make them aware about the training recruitment process and for getting the chances in government sectors by improving their personalities, their communication skills also. So we are here to welcome Mr. Dudat sir. Sir is also very much familiar about our institute and various departments. In a morning session, we have discussed about the things. So now I will request Professor Devarshi Nair sir to give the introduction of Mr. Dudat sir to our students and then start the session. Thank you, Devarshi sir. Please. Thank you so much, ma'am, for giving me opportunity to introduce our today's speaker, Mr. Dudat sir. Mr. Dudat sir is the head of the business in various reputed organization and firms. He is having a vast experience in training and placement sector of different fields. Thank you, sir. Thank you, ma'am. And thank you, S.N. Patel, trustee and management team, to give us this opportunity to interact with the student regarding the career opportunity in future and what are the basic requirements of industries. I'm Hashmukh Dudar. Basically, I have done my mechanical engineering in 1998 from LD College of Engineering. Then after, I have started my career in industry and I worked in 2006 as a project head. And then after, I have joined the education field full time. I'm running my various educational institute in Surat for last 20 years. Since 2014, I deal with the Skill India program and I am an authorized partner of Skill India program for Surat District under the National Skill Development Corporation. So I normally deal with the youngsters who are willing to join the industry in near future. So here my topic is the what are the opportunities available in banking sectors. Practically, I am talking about the private sector bank job. Okay, and the second point is the communication. What is the importance of communication skill and personality? So here in morning session, you have seen that you have seen that what are the opportunity available in government bank for the youngster. And today I am talking about the what are the opportunity available for the youngster in the private sector bank. Because both the recruitment process for both the industries are different. Both have their own standard. Normally you have seen that for government bank or PSU bank, if you wish to join the public sector bank, that is a government bank, then you have to clear the IBPS examination first. Okay, so normally it will be held twice in a year. And you have to clear the first round of IBPS examination, then you move to mains exam, then you, if you clear mains, then you move to personal interview, and then after you will get the selection. So this is the regular procedure for government job. But in case of private bank, this type of procedure they are not following. They have their own standard. Normally they take only one interview in private bank. So if you wish to reach that interview level, then you have to improve some of the things or some of the qualities that the requirement of the corporate banking industries. What are these requirements? So I would like to share you the, if you wish to join a corporate banking sector in private sector, then you must have excellent communication skill, and that too in minimum of 3 languages. You have to clear, or you have a good capability of your mother tongue, your national language, that to Hindi, and the business language, that to English. You must be very strong in all of 3 languages, in writing, speaking, speaking, and listening. Okay, so this is the first quality that bankers want from your side. Okay, so if as a graduate student, if you wish to go for private banker job interview, then you have to start to work on your communication skill. And this is not for banking sector, for every industry. If you want to get a selected in first or second round of interview, then you should have an excellent communication skill.
Without that, no one can clear the corporate interview. So my point is that you are a supposed to be graduating within 2 to 3 months by clearing the final examination of computer engineering. And if you wish to come in this sector or any other sector, apart from banking finance, if you wish to make a career in IT industry also, if you do have excellent communication skills, then there is no competition for you. And there is a huge opportunity available outside for you in various sectors. Second, a quality requirement for the private sector bank job is the domain knowledge. Because you all guys are a science graduate, okay, so fundamentally you are not strong about the commerce. But in banking, there is no need of commerce sector. But private sector bank need a domain knowledge of banking industry. That you should have a basic fundamental knowledge of banking industry. How does it work? What are the practical works day to day going on inside the banks? You need not to maintain any accounting system, not to create a profit and balance account, you know, to create a balance sheet. This accounting practice, dedicated account work is not that, but no doubt you do have a good domain knowledge of banking. What are the types of account, what are the products that bank are day to day servicing for the people, how does it work, what is the FD, what is the RD, what is the trade finance, what is the LIGI, what is current saving account, everything that bankers demand at the start of your career. So if you wish to go for banking as a career, then you have to start to gain the knowledge of about this industry. Without that, you cannot clear the round of the interview, because private bank has a no round. If you apply for the bank job in private sector, they only ask for 1 or 2 interviews. You through that interview, you will get an offer letter from their side. So, second requirement is a knowledge of domain industry for the banking. Third requirement is the attitude or personality. Corporate banking is a work in a corporate staff. So, they demand that whichever staff I am going to hire, I need a person who has a good personality, a good attitude. What is good personality and what is good attitude as per the banking requirement? In attitude, there are various sectors, but if you wish to work in a banking sector, you have an excellent customer acquisition scheme, excellent customer relationship management scheme. An excellent customer acquisition ke saath saath aapko jo customer ke saath karna hai, that means the customer maintenance scheme, customer grievances handling skill. So your attitude is like that you feel happy or you would like to serve the people. If your attitude is like that, then and then bank will become a successful bank, otherwise not. So during the interview, bank will check this type of your skill. If you are willing to serve the people, you do have an excellent customer relationship skill, you like to help the others, okay, apart from that, this is a corporate industry, so you should have excellent skill to manage the stress as well. You do have a good quality of interpersonal skill, because you have to work in a team. You need to have a emotional intelligence quality, otherwise you won't become a success in corporate industry. So if you develop your personality, if you wish to develop your personality, then first of all, you have to do your SWOT analysis. So what is that SWOT analysis? I think in engineering, there is a one subject comes under the management, in which in SWOT analysis point is that. So SWOT analysis, everyone has to do for them services. SWOT analysis consists strength, weakness, opportunity, and threats. So each candidate, if they want to go for the successful career in any industry or any sector, then first they have to do the SWOT analysis for them. Okay, so if I wish to join a banking career, I have to do my SWOT analysis. What is my strength? What is my weakness? What is my opportunity? What is my strength? So jab aapko apna strength pata chal jata hai na, to usi strength ka use karke aap apne career mein aage badh sakta hai. Okay. वैसे ही वीकनेसेस होती, बहुत सारी हमारी वीकनेसेस होती, जैसे कम्युनिकेशन स्किल इज माय वीकनेस, है ना,
if I start from this point of time to work on my communication skills, so that if I have to have a 2 to 3 month more, अगर वो 2-3 महीने में मेरी वो communication skill जो मेरी weakness है इसके ऊपर मैंने काम कर लिया तो शायद मेरी communication skill improve हो सकती है. तो अगर मेरी communication skill improve हो गई तो जो मेरी weakness थी वो अभी मेरी strength में आ गई है. तो दिस इज द बेस्ट पॉइंट कि अपना पहले ना स्वॉट एनालिसिस करो. और स्वॉट एनालिसिस जब भी करते हो ना तो रियलिस्टिक बेस पे करो, थियोरेटिकल या बाजू वाले का देख के मत करो कि वो क्या सोचेगा, मेरी खामियां कितनी है, मेरी वीकनेस कितनी है. ऐसा कभी मत करो. जब तक आप स्वॉट एनालिसिस नहीं करोगे ना तब तक आपको अपने बारे में पता ही नहीं चलेगा. और रिक्वेस्ट कॉलेज मैनेजमेंट ऐसा कुछ सेशन वहां पे कराया कि जिसके थ्रू बच्चा अपना खुद का स्वॉट एनालिसिस कर पाए. उससे क्या होता है कि नो डाउट सबको भले पता चले या खुद को पता चले कि मेरी स्ट्रेंथ ये है, मेरी वीकनेसेस ये है. अगर मेरी वीकनेसेस मुझे पता चल गई है ना तो मुझे वहां पे एक चांस मिल जाता है, एक अपॉर्चुनिटी मेरे लिए होती है कि मुझे मेरी वीकनेस पता होती है तो मैं उस टाइप का डिसीजन नहीं लूँ, उस टाइप की करियर ज्वाइन ना करूँ या उस टाइप के लोगों के साथ वर्क ना करूँ. और जो अगर आपकी वीकनेस आपको पता, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल कम्युनिकेशन स्किल का दिया है ना, और आप कंप्यूटर इंजीनियर हो तो आपकी भी बहुत कुछ वीकनेसेस हो जाए. आई एम नॉट गुड एट प्रोग्रामिंग, आई एम नॉट गुड एट डेवलपमेंट, और आई एम नॉट गुड एट कोडिंग. सो अगर आपको कोडिंग अच्छा नहीं आता है और आपको आईटी इंडस्ट्री में आगे बढ़ना है तो यू हैव टू वर्क ऑन दैट. क्योंकि जब तक उस फील्ड का कीड़ा नहीं बनोगे तो जगह आगे नहीं होगी, फिर एक्सप्लोरेशन होना स्टार्ट हो जाता है कोई भी इंडस्ट्री में. सो स्वॉट एनालिसिस से बहुत कुछ जजमेंट आपका आ जाता है और बहुत सारे अपनी खामियां अपने लूपहोल्स खबर पता चल जाते हैं. तो उसके बेस पे क्या होता है कि आपको उसके पास काम करने का टाइम मिल जाता है. और अगर आप काम करते हैं ना, कोई भी पर्सन ऐसा नहीं है वर्ल्ड में कि जिसकी खामियां पे आप वर्क करते हैं या खुद वर्क करता है तो उसमें इम्प्रूवमेंट नहीं आता. डेफिनेटली इम्प्रूव आता है, हाँ उसको थोड़ा टाइम देना पड़ता है. तो मेरा रिक्वेस्ट है कि आप अपना खुद का एनालिसिस करो. स्टैंडर्ड टूल्स अवेलेबल है स्ट्रेंथ और वीकनेस. सेकेंड थिंग है अपॉर्चुनिटी. अपॉर्चुनिटी क्या होती है? एज ए इंजीनियर हमारे लिए अपॉर्चुनिटी बहुत मायने करती है. तो हमारा आई साइट, हमारा फोर्सिंग, हमारा विजन ऐसा कुछ होना चाहिए कि मैं कुछ भी चीज देखूं तो मुझे मेरी अपॉर्चुनिटी उसमें है कि नहीं, मैं उसको जज कर पाऊं. शायद मार्केट में ऐसा कोई प्रोजेक्ट आया है जिसके पर आईटी वालों का रिक्वायरमेंट है तो आपके लिए तो बड़ी अपॉर्चुनिटी है. आप अपना स्किल बता के उस पर अपना चांस ले सकते हैं, अपने आप को उसमें डाल सकते हैं. सो अपॉर्चुनिटी कभी बोल के नहीं आएगी कि मैं आपके लिए अपॉर्चुनिटी हूँ, आपको उस अपॉर्चुनिटी को पकड़ना पड़ता है. नहीं, यू आर द बेस्ट फॉर मी, आई विल वर्क विथ यू. ठीक है. सो अपॉर्चुनिटी पकड़ना सीखो, पहचानना सीखो. और आपकी आई साइट हमेशा ऐसी खुली रखो कि कहीं पे भी अगर अपॉर्चुनिटी दिखती है ना तो उसको उस नजरिए से देखना करो कि क्या ये मेरे लिए फ्रूटफुल हो सकता है क्या. आईटी इंडस्ट्री के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी मार्केट में अवेलेबल है ना. आजकल फील्ड चल रहा है वेबसाइट डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, इमोशनल इंटेलिजेंस, है ना, बहुत सारे सेक्टर्स है आईटी के लिए. बट अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आप बैंकिंग इंडस्ट्री में आना चाहते हो तो बैंकिंग इंडस्ट्री में भी आईटी वालों की बहुत रिक्वायरमेंट है. क्योंकि अभी 99% बैंकिंग तो आईटी के ऊपर ही चल रहा है, ठीक है ना. और अभी फ्रॉड, साइबर क्राइम ये सब बढ़ रहा है तो वहाँ पे आईटी एक्सपर्ट का भी बहुत रिक्वायरमेंट है. तो एक बार अगर आपने बैंकिंग स्टार्टिंग पॉइंट पे अपना एंट्री ले लिया तो अपना स्किल अगर आईटी का है ना तो उस बेस पे आप प्रमोशन लेके आईटी ऑफिसर भी बन सकते हो, साइबर क्राइम एक्सपर्ट भी बन सकते हो. अगर बैंक में, क्योंकि आजकल ज्यादातर फ्रॉड फाइनेंस फील्ड में हो रहा है तो बैंक के साथ हो रहा है, तो अगर आपका आईटी एक्सपर्टिज्म है, आपने साइबर सिक्योरिटी का अच्छा नॉलेज है तो आप बैंक में भी अपना अच्छा करियर और बहुत दूर तक जा सकते हैं. तो अपॉर्चुनिटी कहाँ है और कैसी है वो आपको देखनी है. आईटी वालों के लिए कंपटीशन कहाँ कहाँ से हो रही है, तो आप लोग कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रहे हो तो आपके पास पूरा एक पंच होता है. डिप्लोमा वाले भी होते हैं, ग्रेजुएशन वाले भी आईटी बी करके आ जाते हैं, बीसीए वाले भी आते हैं, बीएससी आईटी वाले भी आते हैं, एमसीए वाले, एमएससी आईटी वाले. और कम हो रहा है तो लोग इंस्टीट्यूशन से भी एक प्रोफेशनल कोर्स करके भी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, वेबसाइट डेवलपमेंट कर लेते हैं, है ना. तो हमें लग रहा है कि हम तो इंजीनियर तो हो गए लेकिन हमारे लिए कुछ काम नहीं बचा है, ऐसा नहीं होता है. काम मार्केट में बहुत सारा है, आप उसको पहचान नहीं रहे हो कि मेरे लिए सही क्या है.
सो अपना करियर किस फील्ड में बनाना है इसके ऊपर आप सीरियसली वर्क करेंगे तो डेफिनेटली एक अच्छा ऑप्शन आपके सामने आएगा, ठीक है। और उसके लिए मैं तो पहले ही सजेस्ट करता हूँ कि डू योर स्पॉट एनालिसिस। कुछ चीजें ऐसी होती है, थ्रेट्स होते हैं, लास्ट पॉइंट जो स्पॉट एनालिसिस का होता है थ्रेट्स, कुछ चीज मेरे लिए खतरे का निशानी बन सकता है ना, वो बहुत कुछ हो सकता है। मैंने मैं कंप्यूटर इंजीनियर बन गया, मेरे पास डिग्री है बट आई डोंट हैव एनी नॉलेज ऑफ प्रोग्रामिंग या कोडिंग, तो मैं फिर आईटी में अपना करियर नहीं बना सकता, मुझे उससे दूर रहना पड़ेगा, है ना। फाइनल ईयर में कोई लोग वेबसाइट डेवलपमेंट का करते हैं, कोई डिजाइनिंग का काम करता है, कोई सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम करता है, तो कुछ चीजें अपने लिए थ्रेट हो सकती, वो भी हमें पता हो जानी चाहिए। क्योंकि अगर आपको आपकी थ्रेट्स पता नहीं है और आपने उसका रिस्क लेना ट्राई किया तो आप वहां पे सक्सेस नहीं हो पाएंगे, है ना। वो खतरा था ही, पहले से आपको पता था कि आई डोंट हैव अ कॉम्पिटेंसी ऑफ दिस सब्जेक्ट, स्टिल आई एम ट्राइंग फॉर दैट, तो उसमें सक्सेस मिलने का चांस कम है। तो अगर एक बार आप अपना स्पॉट एनालिसिस कर लेते हैं तो आपके लिए आगे का जो फ्यूचर है, आगे की आपकी जो करियर है, उसके लिए फिर आपको मुड़ के देखने की जरूरत नहीं रहेगी। सो बैंक की यही तीन रिक्वायरमेंट है, कम्युनिकेशन स्किल, पर्सनालिटी और एटीट्यूड और डोमेन नॉलेज। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि मुझे बैंक जॉब क्यों करना चाहिए। There are variety of sectors working. No doubt IT and computer engineering are evergreen. जब से आया तब से evergreen चल रहा है, तो आप लोगों के लिए तो बहुत सारे अपॉर्चुनिटी मार्केट में है, बट स्टिल कॉम्पिटिशन भी इतनी सारी चल रही है। सो हर कोई ऐसा सोच रहा है कि क्या कोई दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है क्या। तो हमारे यहाँ क्या है, बैंकिंग एंड फाइनेंस, इंडिया में जो फाइनेंस इंडस्ट्री है ग्रोइंग इंडस्ट्री है, सेकेंड लार्जेस्ट सेक्टर है फाइनेंस सेक्टर, और जब तक ह्यूमन लाइफ रहेगी, जब तक लेन देन रहेगी, तब तक बैंकिंग इंडस्ट्री को कोई इश्यू होने वाला नहीं है। तो आप लोग भी एक करियर ऑप्शन के तौर पे बैंकिंग एंड फाइनेंस का ऑप्शन चूज कर सकते हैं। मैंने बता दिया गवर्नमेंट जॉब के लिए आईबीपीएस का प्रिपरेशन शुरू कर दो, और अगर प्राइवेट सेक्टर में जाना है तो अपना बहुत दो तीन स्किल है, और प्रोफेशनल ट्रेनिंग अगर डोमेन इंडस्ट्री का या कम्युनिकेशन से का लेना है तो इंस्टीट्यूट भी अवेलेबल है मार्केट में जो आप लोगों के साथ काम करते हैं, दो तीन महीने का ट्रेनिंग कराते हैं आपको, बहुत अच्छा ब्रांच है, बहुत अच्छे कैंडिडेट भी, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी। फिर भी अगर आप चाहो जानना चाहते हो तो मैं बता दूं कि बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर में लोग इसीलिए अपना करियर बनाना चाहते हैं कि वहाँ पे जो लेवल मिल रहा है, जो सेफ्टी मिल रही है, जो सिक्योरिटी मिल रही है, और जो अर्निंग मिल रही है, वो दूसरी इंडस्ट्री से कम नहीं है, है ना। सो बैंक जॉब के क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहला बेनिफिट तो सैलरी का है ना? बैंकिंग में अगर आप ऑन रोल काम कर रहे हो तो गवर्नमेंट जॉब में 20,000 से 35,000-40,000 का स्टार्टिंग होता है, जबकि प्राइवेट बैंक में भी 15,000 से लेकर 35,000 का स्टार्टिंग चल रहा होता है। हर एक बैंक का रूल्स है कि सैलरी 30 तारीख या 1 तारीख को बन जाता है, सभी बैंक का यही स्टैंडर्ड है, तो टाइम का कोई इशू नहीं है पहले टाइम का। अगर आपका बैंक पेरोल जॉब है तो फर्स्ट मंथ ऑनवर्ड आपका पीएफ कटना भी स्टार्ट होता है, तो पीएफ एक डिडक्ट होता है कि सैलरी तो उतना ही अमाउंट भी जमा कराती है या बैंक जमा कराती है आपका नाम का, सो फर्स्ट मंथ पे आपका एक सेविंग स्टार्ट हो जाता है। और आगे बात करो, अगर 4 साल या 5 साल आपने बैंकिंग एंड फाइनेंस इंडस्ट्री में निकाले हैं तो आप ग्रेजुएटी मिलने के लिए एलिजिबल हो जाते हो, जो नॉर्मली बेसिक सैलरी का 4.5% होता है, तो एक आपका दूसरा सेविंग स्टार्ट हो गया। एक 2 साल काम करते हो, 3 साल करते हो, आपका सैलरी एक बार 25,000 का स्लैब क्रॉस कर गया, तो 25,000 के बाद हम इनकम टैक्स के स्लैब में आ जाते हैं, तो हमें टैक्स बचाने के लिए भी कुछ वर्क करना पड़ता है, सेविंग कराना पड़ता है, तो वहां पे हमें कुछ हमारे लिए बचता भी है या नहीं, लेकिन टैक्स बचाने का ये पैसा गवर्नमेंट लेके जाएगी, तो ऐसा सोच के बैंकर कुछ और सेविंग करता है जिसके थ्रू वो टैक्स के दायरे में नहीं आए। तो बैंक जॉब एक ऐसी सिक्योर जॉब है, इतनी सेफ्टी वाली है, इतना अच्छा पीएफ देती है, आपका ग्रेजुएटी देती है, और आपका एक फोर्सफुली सेविंग का नेचर भी बनता है, तो आपके लिए फ्यूचर है ना वो सिक्योर मोड पर चला जाता है। ये छोटा छोटा सेविंग जो हो रहा है ना हर महीने, जब आप लगभग करोगे 30-40 साल की करियर के बाद तो करोड़ों में जाता है। और मार्केट में ऐसा कोई भी, आप आईटी इंडस्ट्री की हो या कोई भी आईटी में अगर बड़ी इंडस्ट्री है तो पहले दिन से पीएफ कटना शुरू करती है, वरना ज्यादातर इंडस्ट्री में 80% इंडस्ट्री ऐसी भी है
जो पहले दिन से ये आपको सर्विसेज थे, जबकि बैंक में पेरोल में आप फ्रेश हो, न्यू एंट्री है आपकी, एंट्री लेवल की जॉब है, फिर भी आपकी ऑन रोल जॉब है तो पहले दिन से एंट्री लेवल हो जाता है। तो आपको लंबा वेट करने की, अपने प्रोफेशनल करियर के लिए टेंशन लेने का नहीं है, वहाँ पे आपका सेविंग पहले दिन से स्टार्ट हो सकता है। दूसरा क्या बेनिफिट है बैंक जॉब में, चलो पैसा मिल रहा है, पीएफ कट रहा है, तो सेविंग बढ़ा रही है। बेनिफिट में आप आगे जाओ तो हर एक बैंक अपना पेरोल स्टाफ के लिए मेडिक्लेम करवा देते हैं। तो नॉर्मली हर एक फैमिली अपना मेडिक्लेम 3-5 लाख का फैमिली टोटल प्लान लेके मेडिक्लेम करवाती है, ठीक है। नॉर्मली उसका प्रीमियम 15,000 से 20,000 का होता है। कोई भी ऑन रोल बैंकर के लिए वो मेडिक्लेम की फैसिलिटी बैंक उसके नाम का ले लेती है, तो आपको 15,000 से 20,000 का सेविंग हो जाता है। उस मेडिक्लेम पॉलिसी में आप खुद और अपना मम्मी पापा या भाई बहन को उसमें इंक्लूड कर सकता है, तो फैमिली को फिर मेडिक्लेम लेने की जरूरत नहीं रहती है। मेडिक्लेम के बाद लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी भी होती है। बैंक अपना हर एक पेरोल स्टाफ के लिए लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी निकालती है, जो 25 लाख से लेकर 45 लाख तक का इंश्योरेंस करवाता है। सो इन केस ऊपर वाला ना चाहे हमारे साथ कुछ हो जाए, तो वो जो क्लेम अमाउंट है 25 या 45 लाख रुपए में मिलता है। नॉर्मली जो कॉर्पोरेट इंडस्ट्री छोड़ के बाकी सब छोटी मोटी कंपनियां अपने स्टाफ का लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं निकालती है, सो बैंक ये अपने स्टाफ को देती है। और बैंक में आगे जाओ तो हॉलीडेज, ढेर सारी हॉलीडेज होती है बैंकिंग इन बैंक सेक्टर में। कॉर्पोरेट बैंकिंग में आरबीआई के अंडर में होता है सब स्टाफ, तो आपको एवरी सेकेंड को सैटरडे छुट्टी रहती है, संडे छुट्टी रहती है, हर एक गवर्नमेंट हॉलीडे छुट्टी रहती है। उसके अलावा 40 से 50 को आपको एक साल की लीव देती है, जो आप पर्सनल यूज के लिए खर्च कर सकते हो। अगर फीमेल है स्टाफ तो फीमेल को शादी के बाद मैटरनिटी टाइम आता है, तो मैटरनिटी लीव 5 महीने से लेकर 8 महीने तक का मैटरनिटी लीव भी देती है। मतलब आप एक ऐसी जॉब बना रहे हो, ऐसी जॉब में अपना करियर इंडस्ट्री में बन रहा है कि आप जॉब कर रहे हो, अच्छा कमा रहे हो, साथ में आप अपना सोशल कनेक्टिविटी भी मेंटेन कर सकते हो। मतलब मार्केट में बहुत सारी ऐसी जॉब है जो 10-12 घंटे काम कराती है, सिर्फ संडे हाफ डे छुट्टी देता है, बाकी तुम 24 से 30 दिन या 31 दिन या 365 डेज आपको काम करना रहता है, जबकि बैंकिंग इंडस्ट्री में ऐसा नहीं है। नो डाउट प्राइवेट सेक्टर बैंक या कोई भी कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में जाओगे तो टाइमिंग का थोड़ा रहेगा, क्योंकि 9:30 to 6, 7, 8 भी बच जाता है। सो हॉलीडे जी भर के देती है, तो उससे क्या होता है, आपका सोशल कनेक्शन रहता है, आप अपना फैमिली को भी टाइम दे सकते हैं, छुट्टियां भी मना सकते हैं। हॉलीडे के अलावा और आप आगे जाए तो लोन्स आती है। हर एक कैंडिडेट जो एंट्री लेवल से काम कर रहे या अपर लेवल से काम कर रहा है, अगर उसको फ्यूचर में अपना कुछ घर बनाना है, गाड़ियां लेनी है या फिर शादी करना है, तो खर्चा आ ही जाता है। 20-25 साल की एज के बाद ये खर्चे स्टार्ट हो जाता है। सो बैंक का सबसे बड़ा प्रोडक्ट होता है हाउसिंग लोन। तो अगर आपको हाउसिंग लोन लेना है तो बैंकर आप हैं तो आपके लिए बहुत फायदे का बात है, क्योंकि नॉर्मल हाउसिंग लोन कोई भी कस्टमर को 7-10% में मिलता है, जबकि एज अ बैंकर जब आप हाउसिंग लोन लेने जाते हैं तो आपको 2.5 से 3.5-4% में ही मिल जाता है। ऑलमोस्ट 33% में ही आपको हाउसिंग लोन मिलता है। ऐसा राउट बैंक किसी को नहीं देती, सिर्फ अपने स्टाफ के लिए। पर्सनल लोन लेना है, शादी करना है या कोई इमरजेंसी एक्सपेंस घर में आ गया, 5-10 लाख पापा को देना है, तो पर्सनल लोन अगर मुझे लेना है तो पर्सनल लोन में तो बैंक बहुत देख देख के देती है। पर्सनल लोन अगर कोई भी कस्टमर अप्लाई करता है तो उसका पूरा 3 साल का रिटर्न देखा जाता है, 1 साल का बैंक स्टेटमेंट देखा जाता है, कोई हिस्ट्री उसका फाइनेंस का खराब नहीं है क्या, उसका सीबिल रिकॉर्ड सही है कि नहीं, उसका इनकम का सोर्स सही है कि नहीं, उसका वाइट का इनकम कितना क्लियर है, ये सब देखेंगे। अगर सब कुछ सही होगा तो ही बैंक पर्सनल लोन देने के लिए कन्विंस होती है, लेकिन फिर भी इंटरेस्ट लगता है 12 से 18%। जबकि बैंकर कोई अगर है ऑन रोल पे है, उसको पर्सनल लोन चाहिए, तो बैंक ज्यादा कुछ देखती नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी उसने पूरा उसका हिस्ट्री चेक किया है, ठीक है, उसका सैलरी तो बैंक ही देती है, तो फाइनेंस का पूरा रिकॉर्ड है उसके पास। अगर बैंकर को एज अ बैंकर मुझे पर्सनल लोन चाहिए तो मुझे पर्सनल लोन हार्डली 3.5 से 4% में मिलती है, जबकि रेगुलर कस्टमर को 12 से 18% लग जाता है। और आप आगे जाओ कार लोन लेनी है,
कार लेनी है तो रेगुलर कस्टमर के लिए कार वैल्यू का 70% फाइनेंस मिलता है, इंटरेस्ट रेट 9 से 14%। जबकि मैं बैंकर हूँ, मुझे कार लेनी है तो मैं जितने का कोटेशन रखता हूँ कार का वैल्यू का, उतने का लोन 99% बैंक सेंक्शन कर देती है और इंटरेस्ट रेट भी मेरे लिए 4% हो जाता है। सो ये सब मॉनेटरी बेनिफिट है जो बैंकिंग एंड फाइनेंस इंडस्ट्री अपने हर एक स्टाफ को देती है। उससे बाद सोशल स्टेटस आपका बढ़ जाता है, आप छोटी मोटी जॉब कहीं पे भी करोगे तो आपका इतना वैल्यू नहीं बनता है, जबकि बैंकर है आपके गले में कोई भी बैंक का कार्ड है तो आप एक रिस्पेक्टेड सिटीजन के रूप में आ जाते हो मार्केट में, लोग आपको रिस्पेक्ट देते हैं, आपकी सिक्योरिटी भी होती है, आपकी सेफ्टी भी होती है, आपका एक स्टेटस भी बन जाता है। और वर्ल्ड का कोई ऑलमोस्ट बहुत कम जॉब ऐसी है जिसमें रिस्क कम है, सेफ्टी भी है और रिस्पेक्ट भी है और साथ में फाइनेंशियल और मॉनिटर बेनिफिट भी है। तो हर एक कैंडिडेट को एक ऑप्शन तो चेक कर ही लेना चाहिए। अगर आप कंप्यूटर इंजीनियर बन रहे हो, आपको लग रहा है कि आईटी में मेरा करियर बनने वाला नहीं है, मुझे इंटरेस्ट नहीं है, तो बैंकिंग इज द बेस्ट ऑप्शन फॉर यू। ठीक है, उसमें मैंने गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों बता दिया है। गवर्नमेंट का थोड़ा लंबा प्रोसीजर हो सकता है, 1, 2, 3, 4, 5 साल तक भी वेट करना पड़ता है क्योंकि एप्लीकेंट बहुत होते हैं, ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई करते हैं। ठीक है, जबकि प्राइवेट बैंक में लोकलाइज होता है इंटरव्यू, जो भी पर्टिकुलर सिटी में बैंक है उसी बैंक के ब्रांच में इंटरव्यू करना है तो कॉम्पिटिशन कम होता है, लेकिन उसमें क्वालिटी कैंडिडेट ही आगे जा सकता है। तो आपको जो जो मैंने क्वालिटी बताई है उस पर अगर वर्क करना अभी से शुरू करोगे तो शायद अपने लिए बैंकिंग करियर एक मोस्ट वेलकम आपको करती है। अगले 2-3 महीने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर के लिए, क्योंकि नॉर्मली फाइनेंशियल ईयर अगले महीने से चेंज हो रहा है। सो ज़्यादातर एंट्री लेवल की जॉब का जनरेशन जो होता है अप्रैल, मई और जून में होता है। सो अगर आप लोग भी रेडी है उस करियर के लिए तो आप अभी से काम पे लग जाओ। ठीक है, और इसके रिलेटेड और भी कुछ भी गाइडेंस है तो मेरा नंबर वहाँ से आपको कॉलेज से मिल जाएगा, उसके ऊपर मैं से पर्सनल बात भी कर सकते हो। मैं से एडवाइस कुछ चाहिए, कुछ गाइडेंस कुछ चाहिए तो मैं फोन कॉल पर आपको इन्फॉर्म कर दूंगा या आपको बता दूंगा, आपसे गाइड कर दूंगा। अभी इंजीनियर को मैंने सबसे पहले देखा है कि सर कम्युनिकेशन, कल ही एक क्वेश्चन आया था कि सर मुझे, हमें पता है कि कम्युनिकेशन से इनका इम्पोर्टेंस बहुत है लेकिन कैसे इम्प्रूव करें। तो कल बात ऐसा ही हुआ था हमारा कि देखो कम्युनिकेशन स्किल, इंजीनियर बन रहे हैं आप तो 4 साल से तो इंग्लिश की पढ़ाई कर रहे हैं, वाइवा में भी टूटा फूटा इंग्लिश में तो जॉब दे ही रहे हो। ठीक है ना, और 12 साल स्कूलिंग किया था तब भी इंग्लिश का सब्जेक्ट तो आता ही था, तो इंग्लिश आपके दिमाग में 16 साल से जा रहा है तो नॉलेज की कमी नहीं है आपको, है ना। अगर इंग्लिश या कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव करना है ना तो आपको इंग्लिश में ही अगर इंप्रूवमेंट, क्योंकि ज़्यादातर इश्यू इंग्लिश में ही आती है, इंग्लिश कम्युनिकेशन अगर आपको इंप्रूव करना है तो आपको अभी से इंग्लिश का प्रैक्टिस स्टार्ट करना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे, तो हर एक फ्रेंड से यही रिक्वेस्ट है अगर आपको इंग्लिश बोलना सीखना है ना तो मेरा एक सिंपल एग्जाम्पल स्विमिंग का मैं देता हूँ। अगर हमें स्विमिंग सीखनी है तो हम क्या करते हैं, किनारे पे बैठ जाएंगे स्विमिंग पूल से तो आ जाएगी, नहीं आएगी ना, किताब पढ़ने से भी स्विमिंग नहीं आती ना। स्विमिंग अगर मुझे सीखनी है तो मुझे पानी में कूदना पड़ेगा, और अगर पानी में पहली बार मैं कूदूंगा तो पानी भी बुझाऊंगा, ठीक है, डूब भी जाऊंगा थोड़ा बहुत, लेकिन तीसरी बार में कूदा तो फिर मुझे पता चलेगा कि अगर मुझे यहाँ से सर्वाइव होना है, बाहर निकलना है, सीखना है तो मुझे हाथ पैर हिलाने पड़ेंगे। सो प्रैक्टिकल जब तक नहीं करोगे तब तक पानी में आप स्विमिंग नहीं कर सकते। और सेम चीज है इंग्लिश बोलने में, अगर आपको इंग्लिश बोलनी है तो आपको इंग्लिश बोलना पड़ेगा। अभी बोलेंगे कैसे, तो फर्स्ट स्टेप यही है कि इंग्लिश तो इतना नॉलेज है, हम मरमरी तो इंग्लिश में बहुत कुछ कर लेते हैं ना, प्रोफेसर या मैम कुछ ने बोल दिया तो मन में तो हम बहुत सारे बोल देते मैडम या सर इंग्लिश में, लेकिन खुद अगर उसको मुंह खोल के बात करने का टाइम आया तो हम फंस जाते हैं। तो अगर आपको इंग्लिश बोलना स्टार्ट करना है ना तो पहले अपना शॉर्ट सेंटेंस से शुरुआत करो, कुछ भी हमारी डे टू डे कन्वर्सेशन जो हो रही है ना उसमें छोटे छोटे सेंटेंस होते हैं जिसके थ्रू आप इंग्लिश बोलने का स्टार्ट कर सकते हो। अगर छोटे स्टेप लेना शुरू किया है और अभी से थोड़ा थोड़ा इंग्लिश बोलना स्टार्ट करोगे तो आगे जाके वो प्रैक्टिस के मोड में आ जाएगा और आपका इंग्लिश इंप्रूवमेंट होना स्टार्ट हो जाएगा। 10 दिन 15 दिन का एक सेशन लो, घर में बात करते हो किसी के साथ,
चल भैया मूवी देखने जाते तो लेट्स गो फॉर द मूवी, मैम मैं हेल्प यू, या मॉम मैं हेल्प यू, पापा कैन आई वर्क फॉर यू, कैन आई हेल्प यू, सो प्लीज गिव मी सम मनी, आई वांट फॉर द पॉकेट एक्सपेंस, कुछ भी आप शॉर्ट सेंटेंस, घर में जो भी बातें हो रही है, स्कूल में, कॉलेज में, आपके आसपास में, कंपनी में, कहीं पे भी, जहां पे भी आप बात कर रहे हो, ट्राई टू स्पीक इन इंग्लिश, छोटा छोटा सेंटेंस पहले बोलो, हेल्प मी, गिव मी, थैंक यू, सॉरी, मैं हेल्प यू, मैं कमिंग, कैन आई डू दिस, कैन आई बोरो योर पेन, कैन आई बोरो योर मोबाइल, और कैन आई यूज योर मोबाइल, है ना। तो ये अगर छोटा छोटा सेंटेंस बोलने का ट्राई करोगे तो थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, और ये सोसाइटी है ना, जब थोड़ा उठना करोगे तो लोग टांग खींचने नीचे आ जाएंगे, है ना, दिस इज अ ह्यूमन मेंटालिटी, तो उससे आपको घबराना नहीं है, है ना। कभी भी कुछ भी अगर आप अच्छा करने जाओगे तो लोग आसपास में उठ के आ ही जाएंगे कि इसको खींचो, ये ऊपर उड़ रहा है ना, तो आप उसका मत टेंशन लो। अगर पहले एक दो महीने में आपने उसका टेंशन छोड़ दिया ना कि वो क्या बोलेगा, तो आपका काम होना शुरू हो जाएगा। और हमारे यहाँ स्टूडेंट या कैंडिडेट को इंग्लिश बोलने में सबसे बड़ी बाधा क्या हो रही है, सर मैं इंग्लिश बोलता हूँ ना तो मुझे लग रहा है कि वो सामने वाला क्या सोचेगा, है ना, वो मैडम को अच्छी इंग्लिश आ रही है, सर को अच्छी इंग्लिश आ रही है, तो वो क्या सोचेंगे, मेरा बॉयफ्रेंड या मेरी गर्लफ्रेंड क्या सोचेगी, यही इश्यू आता है। क्या कभी आपके सर मैडम, आपके मम्मी पापा या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ने बोला कि तुम इंग्लिश खराब बोल रहे हो, आपको इंग्लिश आती नहीं क्यों बोल रहे, ऐसा कभी बोला, कभी नहीं बोलते। लेकिन हम ये सोच के नहीं बोल रहे कि वो क्या सोचेगी, दिस इज आवर परसेप्शन ओनली, शायद ये हमारा भ्रम भी हो सकता है, हमारा एटीट्यूड भी हो सकता है कि हम दूसरों का सोच के अपना भले के बारे में सोच ही नहीं रहे। तो वो सब छोड़ दो, दुनियादारी छोड़ दो, वो तो प्रॉब्लम है, यही तो कुछ सही भी है ना कि दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, तो वो लोग तो कहना है, और करोगे तो भी बोलेंगे, नहीं करोगे तो भी बोलेंगे, तो उन लोगों का भूल जाओ, आप अपना बेटरमेंट देखो। आपके क्लासरूम में भी कोई कैंडिडेट ऐसे है जो गुजराती मीडियम से आया है, आज अच्छी इंग्लिश बोल रहा है, क्यों, क्योंकि उसने पहले दिन से वो इम्प्लीमेंटेशन किया है ना? तो आप लोग भी बहुत अच्छे हो, भले हो, स्मार्ट हो, कैरियर चाहे आईटी इंडस्ट्री में बनाओ या बैंकिंग इंडस्ट्री में बनाओ, कम्युनिकेशन जितनी स्ट्रॉन्ग रहेगी उतना काम अच्छा होगा, उतना कैरियर अच्छा बनेगा। आप लोग डे टू डे वेबसाइट से सर्च करते हो, क्या कभी आपने वेबसाइट में ग्रामेटिकल मिस्टेक देखा है? नहीं देखा होगा, क्योंकि कंटेंट राइटर वहां पे रहता है ना। लेकिन फिर भी वेबसाइट में कंटेंट तो डेवलपर या डिजाइनर ही डालता है ना, अगर मुझे ग्रामर बराबर नहीं आ रही तो ग्रामेटिकल मिस्टेक फिर भी अंदर चली जाएगी। आप इंटरनेशनल क्लाइंट के साथ काम करना चाहते हो, अगर आपकी कम्युनिकेशन, आप इंग्लिश में बात ही नहीं कर सकते, तो ज्यादातर हमारे लोग क्या करते हैं, कम्युनिकेशन कैसे करते हैं पता है ना, ईमेल थ्रू करते हैं, क्योंकि बोलना नहीं पड़ेगा ना, जरूरी नहीं है। अगर आप बोल अच्छा सकते हो इंग्लिश में ना, तो आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा, आप इंटरनेशनल क्लाइंट को इजीली कैच कर सकता है ना। और फ्रीलांस वर्क नॉर्मली इसी वजह से आते हैं, आप जितना स्पीक अच्छा कर सकते हो, इतना लिख भी अच्छा सकना चाहिए, और आप अंडरस्टैंड भी आपकी अच्छी होती है। हमारे यहाँ सबसे बड़ा प्रॉब्लम, कोई फॉरेन से, अब्रॉड से कॉल आती है, उसकी फोनेटिक स्टाइल ऐसी होती है, उसका टोन ऐसा होता है कि हम ज्यादातर समझ भी नहीं सकते कि क्या बोल रहा है। तो देखो कम्युनिकेशन की जो वास्ट फील्ड, लेकिन अभी हमारा बेसिक स्टेप हमें लेना है कि पहले हमें अपना इंडियन इंग्लिश बोलना सीखना है, और उसके लिए जो स्मॉल स्टेप, सबसे बड़ा स्टेप वो है कि हमें छोटे सेंटेंस बोलना शुरू करना है। जितना अच्छा प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा कम्युनिकेशन स्किल डेवलप होगा। स्टिल आपके पास 2-3-4 महीने हैं, उसमें कुछ ऐसा करो कि आपके लिए करियर आगे के लिए दरवाजा खोल के तैयार रहे। बहुत सारे कैंडिडेट ये भी बोलते हैं कि सर मैं बोलता हूँ कि आपको बैंक जॉब क्यों मिलेगा, तो बोले सर मैं ग्रेजुएट हूँ, मैंने इंजीनियरिंग की है या मैंने कॉमर्स किया है, तो उससे क्या फर्क पड़ता है। ग्रेजुएट्स हर साल गुजरात से करीबन 12-15 लाख लोग कर लेते हैं ग्रेजुएशन, तो आप में कुछ वेराइटी नहीं है, जो 12-12.5 लाख लोगों का है उसी की क्वालिटी आप में, आपको बैंक क्यों लेगा, क्या आपके पास कोई स्पेशल क्वालिटी है जिसकी वजह से बैंक आपको लेने के लिए तैयार हो।
यही स्पेशल क्वालिटी आपको लानी है क्या? मेरी है सर, आई एम वेरी गुड एट कम्युनिकेशन, मुझे कुछ भी कम्युनिकेट करना आया, किसी भी कस्टमर से आया, खुश होकर आया है, गुस्से से आया, आई कैन मैनेज दैट कस्टमर। पर बैंकिंग एटीट्यूड ये है कि बैंक में कभी भी आप जाओ तो गुस्सा वाला या शाउटिंग वाला नेचर वहां पे दिखता नहीं है, ऐसा माहौल दिखता नहीं है। तो अगर आपको भी बैंकिंग इंडस्ट्री हो या आईटी इंडस्ट्री में करना है, एक काम माइंड के साथ काम करना है, एक क्लियर कट एटीट्यूड के साथ काम करना है, और जितना अच्छा आप बोल सकते हो ना उतना स्वीटली आप बोलना ट्राई करो। टंग क्लियरिटी भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, क्योंकि हर एक ह्यूमन की ये पर्सनालिटी में 38% वेट है जिसकी टंग क्लियरिटी का होता है, जब कितना क्लियर बोलते हैं, कितना स्वीटली बोलते हैं, तो उस पर भी आप काम कर सकते हैं, उसके लिए रियाज भी कर सकते हो आप। तो अच्छा कम्युनिकेशन अगर आप डेवलप कर सकते हो तो हर एक फील्ड के लिए वो फर्स्ट रिक्वायरमेंट होती है, फिर वो आईटी हो या डेवलपमेंट हो, डिजाइनिंग हो, या फिर बैंकिंग एंड फाइनेंस इंडस्ट्री हो, या फिर कोई भी गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉर्पोरेट जॉब हो। सो आपका पहला काम है कम्युनिकेशन पे स्किल पे वर्क करो। पर्सनालिटी के लिए देखो, अच्छे लोगों से मिलोगे तो अच्छी पर्सनालिटी बाय डिफॉल्ट आएगी, और ये लूप जो भी है ना, ये एक्सटर्नल पर्सनालिटी है, नो डाउट है तो अच्छा है, लेकिन अगर नहीं भी है तो उसके लिए हमें रोने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि वो गॉड की गिफ्ट है या मम्मी पापा की गिफ्ट है, हमारा कोई कंट्रीब्यूशन अपनी हाइट वेट में नहीं है, लुक में भी नहीं है। पर्सनालिटी जो है ना वो हमारी इंटरनल क्वालिटी है, हम जो थे उसमें से हमने क्या हमारा बेस्ट निकाला है, अगर हमारा बेस्ट वर्जन जो मार्केट में आ सकता है ना तो वो हमारी पर्सनालिटी है, तो वही बेस्ट वर्जन का यूज करके आप दुनिया का सबसे अच्छा जॉब ले सकता है। और आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस होता है रिगार्डिंग की बैंकिंग में करियर या आईटी इंडस्ट्री में, तो आप कुछ भी क्वेश्चंस मेरे से पूछ सकते हैं, नंबर लेके पर्सनल बात भी कर सकते हैं, अगर यहीं पे बात नहीं कर सकते, ठीक है। और तो ज्यादा कुछ मैं बोल नहीं सकता हूँ, सुबह में मॉर्निंग सेशन हो गया है, अभी मेरा कम्युनिकेशन और पर्सनैलिटी के बारे में मुझे जो लगा आप लोगों के साथ। और मैं कहना चाहता हूँ ना, आप इतना है ना यंगस्टर को एक मेंटली प्रिपेयर्ड होना चाहिए। मेरा एग्जाम्पल होता है कि यंगस्टर शुड बी लाइक अ बॉम्ब। बॉम्ब क्या होता है पता है? बॉम्ब जब पड़ा रहता है ना आइडियल सिचुएशन में तो उसको कोई देखता भी नहीं है, उसका कोई ध्यान भी नहीं जाता है, लेकिन बॉम्ब का एक कैरेक्टरिस्टिक क्या है, जैसे ही उसको चिंगारी मिल जाती है ना वो ब्लास्ट होता है। मुझे ऐसे यंगस्टर चाहिए कि आप में इतना कुछ भर के रखो, ठीक है ना, कि इतना कुछ अगर आप में क्वालिटी डाल के रखो कि जब आपको कोई चांस मिले, कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाती है ना तो आप ब्लास्ट हो जाओ। ब्लास्ट होने का मतलब उसको जोर से पकड़ लो, वो अपॉर्चुनिटी मेरी है, मैं उसको नहीं छोड़ सकता। सो स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट, इम्प्रूव योर कम्युनिकेशन स्किल, डेवलप योर पर्सनालिटी, एंड जिस किसी फील्ड में आपको करियर बनानी है ना उसका कीड़ा बनना ट्राई करो, पहले उसका एक्सपर्ट, उसका कोर लर्नर करके तैयार हो जाओ, तो आगे की करियर आप लोगों के लिए। दिस इज ऑल अबाउट दी टुडे सेशन, एनीथिंग एल्स सर? Yes, sir. Anyone wants to ask any question to sir? You can write in chat box if you want to ask any question to sir. Dudit sir, yeah. Really, I don't know that why students are not coming directly. Okay, I don't know why, but whenever you are giving knowledge now, so really we are feeling so grateful that when we are teenager and we were studying sir, no one was there to guiding us like that. Really, I really appreciate my institute. I am feeling glad that I am in this institute. That institute is that much thinking for students when students are not turning for such opportunities. Means, maybe, yes, sir. इन लोगों है ना, मैं थोड़ा उसका पर्सनल पे थोड़ा मैं उसके रूट पे मार कर रहा हूँ ना, तो थोड़ा दर्द तो होगा सबको, लेकिन तो ये अच्छा है, कोई मुझे मेरी बुराई के बारे में बोले तो मैं सामने नहीं बोल सकता पब्लिक में, है ना। होप सो कि मैं पर्सनली मिल पाऊँ उन लोगों से, क्योंकि मुझे पर्सनल इंटरेक्शन बहुत अच्छा लगता है। वही कर काम कर सकता हूँ, क्योंकि बच्चे क्या है, बहुत अच्छे होते हैं, भगवान का रूप में मानता हुआ है, लेकिन कुछ ना कुछ आउटसाइड इन्फ्लुएंस उसके पे लग जाती है ना, तो अपना बेस्ट वर्जन बाहर नहीं निकाल पाते, है ना, और उसी लिए हमें उसके साथ पर्सनली वर्क करना पड़ता है।
Yes, sir. Yes, sir. And the way you are talking, very frankly, very personally, by considering all the practical scenarios, the student will feel delighted that yes, they are taking a knowledge of practical field. जो practically अभी चल रहा है market में sir, that whatever the exit scenario, what happens sometimes we are not accepting our weakness, right? And we are pretend that we are quite good at our place. Or I am having enough knowledge. My CGPA is 9. I am having a very strong family background. I am having opportunity to go abroad. So in that attitude, some way students are not getting opportunities in good sector. And then what happens, sir? Then the things will be like that. They will not get good job at a good place. And if they will place, so their salary is not good. And then they set the example for their junior and upcoming junior. Like there isn't any job. There isn't any place for engineers. Okay. Yes. Unka jo that jo mentality hai that mera 9th CGPA hai aur I'm belonging to from great family, having a good personality, having a good money. So why should I opt this career? But they are not thinking that Ambanis are there, many great personalities are there. They are not from their beginning very millionaire. They started from zero. So from your lecture, I am very inspired, and through you, I want to convey my CSE department students especially that your field is quite good. You all are very talented. So please show your talent by clearing such government exams, by clearing GATE exams. Choose some good field in that you have caliber. You can see and you can feel that yes, ma'am, sir, I can select it in that company. You are opting that company as your career or not, but at least you have talent, you have knowledge. So that show by appearing for interviews, by appearing for such good government exams, appear for GATE exams. There are so many companies are coming from our insights. Don't think and don't pretend that this company is small, having a very small banner. Why should I appear for that? Just check your knowledge, just check your ability. We are here as a human being, okay? Human, but only we are getting it at a time, right? So try to utilize in a good means. Aisa nahi hai ki bhai ghar mein chalo, abhi online lectures, online webinars ho rahe, humne ye join kiya and then we are just listening and then we will forget it. The people. Isme ek aur baat tha, maine actually अपना ये एम्प्लॉयमेंट ऑफिस के थ्रू ही मैंने एक सूरत में एक बड़ा सा एक जॉब फेयर था, करीबन वुमेन ओरिएंटेड जॉब फेयर था, तो करीबन 8000 पार्टिसिपेंट थे, 8000 गर्ल्स आता है एंड दे ऑल फ्रॉम आईटीपी. ओह दैट्स ग्रेट. इंजीनियरिंग डिप्लोमा होल्डर, बीसीए, एमसीए, एमएससी, आईटी, ऑल दिस. सो एज अ स्किल डेवलपमेंट पार्टनर में वहां पे गया था तो पहले मुझे ही माइक थमाया गया कि तो मैंने सीधा क्वेश्चन किया कि आपको क्या लग रहा है. तो बोले सर हम लोग ने इतना पढ़ाई किया है फिर भी मार्केट में कुछ ऐसा जॉब है ही नहीं हमारे लिए, गवर्नमेंट भी कुछ नहीं कर रही है, कंपनियां भी हमें नहीं ले रही है. तो मैंने बोला तो बहुत बुरा हो रहा है आप लोगों के साथ, ऐसा तो नहीं होना चाहिए. तो मैंने बोला आप सब आईटी फील्ड से ही हूँ, मैं तो मैकेनिकल इंजीनियर. कैन आई आस्क सम क्वेश्चंस अबाउट आईटी? तो बोला हाँ सर आप पूछ सकते हो. तो मैंने 8000 गर्ल्स में यही पूछा था कि इज इट पॉसिबल टू क्रिएट फोल्डर इन विंडोज एक्सप्लोरर, और अभी तक मुझे किसी ने आंसर नहीं किया है. राइट. पैरिटी बिट के बारे में मैंने पूछा था कि व्हाट इज पैरिटी बिट, व्हाट इज गॉड पैरिटी, इवन पैरिटी. इफ यू आर एमसीए होल्डर, मास्टर डिग्री होल्डर, यू शुड हैव अ कोर नॉलेज ऑफ दैट थिंग. तो किसी ने मुझे 8000 गर्ल्स में से मुझे किसी ने ये आंसर किया ही नहीं. तो मैंने बोला फिर कंपनी को आप क्यों ब्लेम कर रहे हो कि हम लोग आईटी होल्डर है, हमारे पास डिग्री है, आपके पास कोर नहीं है, सिर्फ ये सर्टिफिकेट है ना. तो आपको कोई कोर कंपनी या कॉर्पोरेट इंडस्ट्री नहीं लेगी, गूगल आपको क्यों लेगा, आपके पास कुछ स्पेशल है ना, डिग्री तो हर एक के पास है. मेरे कहने का यंगस्टर को है, कोई भी एक फील्ड पकड़ो, कोई भी एक सेक्टर पकड़ो, इधर वो आईटी या कुछ भी, लेकिन उसको है ना उसका रूट निकालो पहले वहां से. इतना स्मार्ट बनो, इतना रीडिंग करो, इतना रेफरेंस बुक का यूज करो कि आप उसके है ना एक्सपर्ट बन जाओ. अगर एक्सपर्टिज्म है, सुपर स्पेशलिटी, डॉक्टर में भी आज ऐसा हो गया है ना, आज एमडी लेवल का तो वैल्यू नहीं बन रहा है, फिर क्या कर रहा है, सुपर स्पेशलिस्ट बन रहे हैं, क्योंकि वैल्यू सुपर की है.
है ना, उसके नीचे वाले की नहीं है, उसका तो सब वही होगा जो सबका हो रहा है, खाना पीना पेट का चलता रहेगा, पैसे वाले में नहीं बन सकता, आपका वैल्यू एप्रिसिएशन नहीं मिलेगा वहां. यू आर अ सुपर स्पेशलिस्ट, देन एंड देन यू कैन गेट द एप्रिसिएशन ओवर देयर. आपका सिलेक्शन भी कंपनी यही करता है. मैंने मेरा एग्जाम्पल दिया था कि हम एलडी पे 1998 में जब कैंपस आया था उस टाइम 6 कंपनियां एक साथ थी एलडी में, एलएनटी, टाटा, रिलायंस, क्रिप्को, मारुति एंड कोई और थी, एसआर, ये 6 कंपनियां थी. हम टॉप 10 में आते थे, तो हम सभी ने एक एक कंपनी ने सिलेक्ट किया. जतिन पटेल करके एक लड़का था, वलसाड का था, उसको 6 के 6 कंपनी ने सिलेक्ट किया था. वो क्लास में उसका 47 रैंक था, 60 के क्लास में वो 47 नंबर पे आता था, लेकिन 6 के 6 कंपनी ने उसको सिलेक्ट किया था, हमें सबने एक एक में किया था. तो क्या था उस जतिन पटेल में, जब जतिन पटेल हमारा क्लोज फ्रेंड था, तो फिर हमें देखा कि जतिन पटेल को सिलेक्शन करने का कुछ तो रीजन है. फिर उसको हमने क्लोज कर देखा तो पता चला ही इज अ एक्सपर्ट, कुछ भी फील्ड हो, कम्युनिकेशन उसका इतना स्ट्रॉन्ग था, नेगोशिएशन इतना स्ट्रॉन्ग था, चला वो टेक्निकल कमर्शियल आदमी ज्यादा था. टेक्निकली तो कन्विंस करता था, लेकिन कमर्शियल भी उसको बिठा के रखता था. तो इंजीनियर शुड बी लाइक दैट. वो इतना ऑलराउंडर था, कोई भी एक्टिविटी हो रहा है 100% पार्टिसिपेट करता था. ऐसे टैलेंट की रिक्वायरमेंट है. और उस टाइम 98 में टाटा ने उसको 25,000 दिया था मंथली. ओह दैट्स ग्रेट सर. राइट नाउ टैलेंट कंपनी देखती है, आप टॉपर हो तो आपको ले जाएगी, जरूरी नहीं है, है ना. आप मेरी कंपनी के लिए कितने बेनिफिशियल हो, मेरी कंपनी को कहां पहुंचा सकते हो, दैट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द कंपनी. कौन सी भी कंपनी है, आपकी इंटरेस्ट की कंपनी है, यू आर गेटिंग एनी नॉलेज एनी एक्सपीरियंस, देन दे शुड मूव अहेड फॉर दैट. क्योंकि एट द एंड प्रैक्टिस मेक मेन परफेक्ट एंड एक्सपीरियंस इज द main lesson for any person. From experienced person can learn a lot, and also that training and everything is required. And really sir, I am feeling glad to share with you all. Agar hum hamare ghar ke family ke khud ke hi hum praise karenge, so it will be like that ki bhai family member hai to he or she is giving that good thought of me, the family member. But really sir, in a nearby so many institute all are working for their own institute field everything. But when we are feeling that our students are seeking for something, but they are not coming on and not moving forward to us for such problem. So by sensing that, we arrange that for them so they get inspired. And वो सोचे कि भाई कोई भी कंपनी छोटी या बड़ी नहीं होती, हमें जीरो से कहीं से तो स्टार्ट करना है ताकि हमें एक्सपीरियंस मिले, हम कुछ सीख सके, है ना. क्योंकि नो वन केम फ्रॉम देयर मदर्स स्टमक बाय लर्निंग, वी हैव टू वेरी एंथुसियास्टिक डायनेमिक एंड वेरी एक्टिव मेंबर इन सच थिंग एंड ही इज कॉन्स्टेंटली इन अ स्टूडेंट कॉन्टेक्ट. So Devarshi sir, please you share your views also, because we have little time and we have right platform to that address student also, and we can share with Dudat sir also. Right, actually so many IT companies are coming to our campus sir, and बने या फिर उनको अच्छी अपॉर्चुनिटी और मिलेगी. बट एंट्री इज मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग. आप कहीं पे भी आप जा रहे हो, कहीं पे भी एंट्री ले रहे हो, तो वहाँ पे सीखने को ही मिलेगा कुछ भी. आप अभी आपने सर जो एक्सपीरियंस शेयर किया आपका, जो एक बंदा आया था आपके यहाँ के, आईटी फील्ड का होल्डर है, हम आईटी डिग्री है हमारे पास, लेकिन कोई जॉब नहीं दे रहा है. बट व्हाट अबाउट द कोर नॉलेज, कि उनके पास कोर नॉलेज भी नहीं है और उनको सीखना भी नहीं है, और डायरेक्टली क्या अपॉर्चुनिटी चाहिए. नहीं, यंगस्टर्स होता क्या है सर, पहले सैलरी पूछते हैं ना. ये मैंने बहुत बार देखा, कौन कोई कंपनी करती नहीं कि भैया वी डू हैव अ रिक्वायरमेंट ऑफ दिस टाइप ऑफ एक्सपर्ट, तो उससे बोले हाँ ठीक है, लेकिन सैलरी कितना दोगे. भैया सिर्फ बात हुआ है, आपको सैलरी भी क्यों दे, पहले अपना कैंडिडेचर प्रूव करो ना वहाँ पे कि सर मेरी वैल्यू कितनी है. क्यों डिमांड कर रहे हो, कंपनी स्टैंडर्ड है तो स्टैंडर्ड पे देगी स्टार्टिंग में. अभी दो
I want to share one good experience over here, because my institute students are there, and maybe my faculty member, my colleague don't know that matter. That sir, I belong from the family where all are the most of civil engineers, and our own construction companies there in a small level. So I am belonging to family who all are builders, sir. Our own company are there. I am civil engineer from background. So when I completed my B civil, so my father told me that you have a good knowledge. Why you be a servant of any company or any institute? You just handle my office. You just sit in SE cabin. I will pay as per your requirement. Like my dad offered me at that time. So I told that you are my father. So definitely you will boost me by giving money or everything. So I can't introduce myself that what potential I have. If really I am having a talent, I am having a potential. So anyone will hire me more than you give me, right? Yeah. So our own construction companies that right now also my all the family members, they are asking me, please join us. You are having a good degree, good knowledge. And if you will be with us, then we will achieve more things. But I thought, no, individually I want to grow up from my side. So I selected that field and I am teaching. Okay. So the thing is that whenever we are having a family support, everything will be there. But whenever you are on your own power, on your own knowledge, then that will be giving a good happiness to you. Right, sir? मैम ऐसा है, मेरा देखो यही मानना है कि बहुत सारे इंजीनियर्स जो भी पढ़ रहे हैं उसका फैमिली स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं, फादर फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं, तो पापा या खुद बोलते हैं कि नहीं मुझे जॉब नहीं करना है, तो स्टार्ट में बिजनेस। तो मेरा तो यही रिक्वेस्ट है, बेटा कभी भी स्टार्टिंग में बिजनेस मत करना, पहले 2-3-5 साल जॉब करो। क्यों करना है? क्योंकि तुम दूसरे के पैसे पे रिस्क लेना सीखते हो, है ना, खुद का रिस्क नहीं डाल रहे हो, आप डेवलप भी हो रहे हो वेरियस फील्ड में, हाउ टू डेवलप बिजनेस, हाउ टू रन द बिजनेस, है ना। तो लाइफ में जॉब पहले सालों में बहुत जरूरी है, पर वही डेवलपमेंट आप में लाती है कि दुनिया कैसे चीज आती है और बिजनेस कैसे किया जाता है ना। तो एवरीवन आई रिक्वेस्ट यू टू स्टार्ट द जॉब फर्स्ट। बिजनेस आईटी फील्ड में इतना कॉस्टली नहीं होता है, लेकिन लाना भी तो कॉस्टली है ना। बिजनेस आएगा कैसे वही मुझे तो पता नहीं है, मैन पावर को कैसे मैनेज करूँ वो भी तो पता नहीं है ना। तो स्टार्ट जॉब से करो, 2-5 साल दो तो डेवलप हो जाओगे, देन स्टार्ट योर स्टार्टअप प्रोग्राम एंड रन द कंपनी। ओके सर। यस सर, देयर वाज अ रियली वेरी नाइस इंटरेक्टिव सेशन। यस देवर्षि सर, वुड यू लाइक टू शेयर एनीथिंग? थैंक यू दुदाट सर फॉर सच अ ग्रेट सेशन टू मेक अवेयर अबाउट इंपोर्टेंस ऑफ स्वॉट एनालिसिस, इंपोर्टेंस ऑफ गवर्नमेंट जॉब्स and a comparison of government jobs with other jobs. It was a wonderful session to make student aware about personality development and communication skill to grab opportunity in government sectors. It is a great pleasure to convey vote of thanks to our today's speaker, Dudat sir, for giving us a great opportunity to listen to him. And I would like to thank Vidya Bharati Trust Principal Dr. Piyush Jain sir, Head of the Department Viral Panchal sir, Training and Placement Officer Ms. Damyanti ma'am for organizing this event. And I would also like to thank all the TNP members for their continuous help and support. Any student want to ask any question, they are welcome. Anyone? Okay, so here we are disconnecting the session, and thank you so much sir again for this wonderful opportunity. Yeah, okay, thank you.